जय सिया राम, वंदे मातरम। थोड़ा सा करीब आ जाएं तो आवाज़ जो है आपकी अच्छी आएगी। हाँ, तो क्या कहते हैं कि आज हमारे गुलाब सिंह नाम है आपका ना? गुलाब चंद जी हैं साथ में। तो हमारी जो रोगांतक हर्बल चाय है न, तो रोगांतक हर्बल चाय का बता रहे हैं कि पिछले कुछ महीनों से उपयोग कर रहे हैं। हाँ, 4-5 महीने लॉकडाउन जो लगा था उसको वही चल रहा था तो। अच्छा, लॉकडाउन के समय से जो है चल रहा है। रोगांतक हर्बल चाय का उपयोग हो रहा है। तो क्या कहते हैं कि देखिएगा वो डब्बे में होगी रामराज महोदय। ये डब्बे सब में। हाँ हाँ, तो ये चाय का उपयोग कर रहे हैं और बता रहे हैं, ये ऊपर है देखें। हाँ, और क्या कहते हैं कि इनको कई सारे जो है लाभ पूरा परिवार पी रहा है कि आप ही जो है सेवन? पूरा परिवार है, पड़ोस भी है, साथी लोग भी है। अच्छा, काफी लोग को दिया भी हो खरीद के इसको। अच्छा, काफी लोग आपने खरीद के दिया भी इसको। तो क्या कहते हैं कि सभी लोग लाभान्वित हुए? सभी लोग लाभान्वित। तो लगभग क्या क्या फायदे आपको महसूस हुए इसके चाय के? इस चाय से करीब 99% हमको बुखार और जुकाम में सबसे फायदे हुए। मतलब ज्यादातर आपको जो है बुखार जुकाम ये सबसे काफी लोग फायदे हुए, काफी फायदा हुआ है। तो ये क्या पूरे घर में सबको फायदा हुआ? सभी के सभी को है, जो पीते सभी को। और कुछ लाभ इसके जो महसूस हुए हम आपको? अब काफी लाभ हुए, उसमें क्या क्या बताया जाए। फिर भी जैसे जिसमें दिया गया, इसमें तो करीब 80% हमको सभी फायदे दिए गए हैं। अच्छा, 80% सभी फायदे दिए गए हैं और हुए भी हैं। जैसे इसमें क्या है कि थोड़ा सा शरीर में चुस्ती फुर्ती बने रहना, चैतन्यता बने रहना, है ना? और जैसे नींद वगैरह बराबर आना, सब कुछ। तो ये सारे लाभ मिले हैं आप लोगों को। तो घर में सभी लोग आनंदित हैं इससे? हाँ, तो मतलब संतुष्ट हैं आप इस चाय से? हाँ, संतुष्ट है। आज भी चाहिए, अभी है भी घर में। अच्छा, आज भी चाहिए, भी है भी घर में। तो ये अपनी रोगांतक चाय है जिसमें हमने कई सारी जड़ी बूटियां मिला रखी हैं हर्बल, और ये है कि सभी लोगों पे अच्छा लाभ मिल रहा है इसका, क्योंकि हमारे पास वो कई फीडबैक वीडियो बना करके मुन्ना साहब भी भेजते रहते हैं, जो बताते हैं कि इस प्रकार से मतलब बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है इसका। तो इसीलिए आप लोगों के प्रयास, मतलब जो आप लोगों का फीडबैक है ना, तो उसी फीडबैक से इसको और बनाने का मतलब एक तरीके से उत्साह मिलता है कि ऐसा प्रोडक्ट मार्केट में बनाए रखा जाए जिससे लोगों को अच्छी गुणवत्ता मिलती रहे। और क्या है, एक तो बहुत महंगा नहीं है। नहीं, महंगा तो नहीं। हाँ, और स्वाद में भी ऐसा नहीं है कि हाँ अच्छा है, स्वाद में भी अच्छा है। तो जैसे जनरल काढ़ा जो होता है उसमें क्या है कि लोग सोचते हैं यार कि इसको कैसे पिएं, बहुत कड़वा होगा, ये होगा, तो वो उस फ्लेवर से हमने इसको हटाया, और उसको हटा करके भी हमने इतने सारे मल्टीपल बेनिफिट जो है इसमें ऐड किए। बीपी से लेकर के कोलेस्ट्रॉल से लेकर के हाथ पैर दर्द, मतलब तमाम समस्याएं जितनी भी हैं सबको लगभग बहुत अच्छी प्रकार से कंट्रोल करता है। आप संतुष्ट हैं ना? हम तो संतुष्ट हैं। चलिए, धन्यवाद। तो क्या कहते हैं कि जय सिया राम, वंदे मातरम। इस प्रकार से देखिए हर्बल चाय है। आप लोग भी चाहें तो इसके इंग्रेडिएंट जो है देख करके अपने घर में भी बना करके आप उपयोग कर सकते हैं। कि इसमें जैसे गिलोय, अपामार, ब्राह्मी, दालचीनी, अजवाइन, काली मिर्च, सौंठ, मंडूक, पंडी, दूर्वा, पुदीना, पुनर्नवा, अर्जुन की छाल, नागर मोथा, तुलसी, वन तुलसी, मरुआ तुलसी, स्वर्ण छीरी, छुई मुई, अड़ूसा, रसभरी, दूधी, भूमि, आंवला, सुगंधा, पपीता, जावित्री, सहजन, चक्रमर, सहदेवी, अतिबला, चिलबिल, शीशम, जामुन, आम, अमरूद, बरगद, धनिया, जटामासी, जायफल और बिलपत्र, इतनी औषधियाँ हमने इसमें मिला रखी हैं। उसके बाद भी स्वादिष्ट है ये, और बहुत सारे बेनिफिट जो है लोगों को पहुंचा रहा है। बेनिफिट तो है। हाँ, तो ये है कि ऐसे प्रोडक्ट जो है मार्केट में अच्छी वैल्यू ऐड करते हैं, और लोग अपने घर पे भी इसको बना करके इस प्रकार से अगर कंटेंट उनके पास मिले तो उसको उपयोग करें, नहीं तो सहज रूप में उपलब्ध है और इसका उपयोग करें और इससे लाभान्वित हों। जय सिया राम। आप भी तो इसका सेवन कर ही रहे हैं? हाँ साहब, हम तो कर ही रहे हैं। हम वही पैकेट वाला कर रहे हैं ना। तो चलें, ठीक है।